अरे यार किचन बहुत छोटी बन रही, कहाँ रखें अपना सारा सामान। यार क्यों परेशान हो रहे हैं? गर्ग एंटरप्राइजेस लेके आया है मल्टीपल स्टोरेज यूनिट्स, जहां एक ही यूनिट के अंदर आप अपनी कटलरी, कप्स, प्लेट्स और बड़े बर्तन मेंटेन कर सकते हैं। सिर्फ 2 ड्रॉर लगाने से ही आपकी पूरी एग्जैक्ट किचन का सॉल्यूशन हो जाता है। अगर कटलरी ज्यादा हो ऐसे, अगर जार रखने हो तो ऐसे। तो 2 ड्रॉर के साथ अपनी पूरी किचन को कंप्लीट करने के लिए एक्सक्लूसिवली आज ही जाए गर्ग एंटरप्राइजेस पे।